नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सब सीखेंगे जेसीबी जो 24 वोल्ट की एम्पलीफायर होती है उसकी रिपेयरिंग करना सीखेंगे। तो इसको हम कैसे रिपेयर करेंगे, देखिए इसमें हमारी जेसीबी का जो एम्पलीफायर साउंड बाजा है दोस्तों, ये एम्पलीफायर पर हमारी जो है पावर नहीं आ रही है, ठीक है। और इसकी पावर को हम कैसे ठीक कर पाएंगे, तो सबसे पहले चलिए इसको खोलते हैं और खोल के हम इसके अंदर देखते हैं क्या प्रॉब्लम आई है, ठीक है। तो यहाँ से हम देखिए इसकी स्क्रू को खोल के रखे हैं, इसकी ढक्कन को खोल लेते हैं। ये देखिए इसमें कुछ भी पार्ट से ऐसी चीज़ नहीं लगी हुई है जो कि हम आसानी पूर्वक से इसको हम ठीक कर सकें, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम आती है इस मशीन से जिसकी वजह से हम पहचान सकते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ से आई है। सबसे पहला प्रॉब्लम जो है हमारी ये पत्ता ख़राब होने से हमारी पावर ऑन नहीं होगी, क्योंकि ये जो वॉल्यूम दिया हुआ है इसी के साथ देखिए यहाँ लिखा हुआ है पुश पावर, यानी कि इसको जैसे हम पुश करेंगे हमारे इस शीशा पर हमारी पावर आ जाएगी, ठीक है। उससे पहले हमारी इंडिकेटर लाइट इस वॉल्यूम पर आएगी जो कि रेड कलर की होगी, ठीक है। ये एम्पलीफायर जो देख रहे हैं आप, हम कई बार रिपेयर कर चुके हैं जिसमें से हमें अधिक फॉल्ट हमें देखने को मिला है इस पत्ता से, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस पत्ता को एक बार चेक कर लेते हैं और फिर हम आगे देखेंगे कहाँ से प्रॉब्लम आई है, ठीक है। तो वीडियो को बिना देरी किए हुए हम चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं प्रॉब्लम किस जगह और कहाँ है, ठीक है। तो वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। अगर आपके पास भी 24 वोल्ट की एम्पलीफायर आ जाती है तो आप आसानी पूर्वक से इस वीडियो के माध्यम से आप भी ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम दोनों तरफ की जो ढक्कन होती है इसे खोल लेते हैं, क्योंकि हमें अंदर साइड ही जो है सप्लाई को चेक करने को मिल सकता है। ये रेड कलर की जो हमारी है तार, ये पॉजिटिव वायर है, ये हरा कलर की इसमें भी पॉजिटिव वायर है, और ये काले कलर की जो है ये नेगेटिव वायर है, ठीक है। अब चलिए इसको हम खोलते हैं पहले, ठीक है। तो ये देखिए ढक्कन को खोल चुके हैं और इसमें सप्लाई जो है हमें 24 वोल्ट देना है, ठीक है। 12 वोल्ट पर ये चालू नहीं होता है, ये 24 वोल्ट लगता है तभी ये हमारी ऑन होती है, ठीक है। तो चलिए इसमें हम 24 वोल्ट देते हैं पहले, फिर हम चेक करते हैं। तो यहाँ मल्टीमीटर को हम लेके आए हैं और मल्टीमीटर को हम एक नेगेटिव वायर कहीं भी हम टच करेंगे, ठीक है। ये नेगेटिव हम इस बॉडी के साथ हम पकड़ लेते हैं और यहाँ पॉजिटिव वायर देखिए हमारी 23 वोल्ट की सप्लाई आ रही है, ठीक है। मल्टीमीटर पर आपको अच्छी तरह से दिख रही होगी। चलिए हम देखते हैं एक एक करके बढ़िया से, ठीक है। ये देखिए ये 23 वोल्ट की सप्लाई हमारे यहाँ तक पहुँच रही है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पॉजिटिव आ रही है, यहाँ भी पॉजिटिव हमारी आ रही है, ठीक है। अब हमें एक एक करके जो है अच्छी तरह से चेक करके देखना है। यहाँ 5 वोल्ट पहुँच रही है, यहाँ 10 वोल्ट पहुँच रही है, यहाँ 23 वोल्ट पहुँच रही है, यहाँ भी हमारी 23 वोल्ट पहुँच रही है, यानी कि ये सप्लाई हमारी बिल्कुल सभी पहुँच रही है। अब चलिए एक बार हम जो है यहाँ पुश पावर करके देखते हैं, लेकिन देखिए डिस्प्ले पर कोई भी पावर हमें देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इस पत्ता पर जो कनेक्शन आई है उस पर भी हम चेक करके देखेंगे। तो यहाँ से हमें कोई भी सप्लाई देखने को नहीं मिल रहा है। इस वॉल्यूम पर भी हम देखेंगे। तो यहाँ से जो पत्ता से रेफ़र होता है सप्लाई, हमें यहाँ भी चेक करना है। ये देखिए हमारे पुश बटन जो है यहाँ भी हमारी पावर आती है, तो यहाँ हम चेक करेंगे सप्लाई। तो बिल्कुल यहाँ सप्लाई हमारी नहीं आ रही है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ सप्लाई नहीं आ रही है। तो इस पत्ता के माध्यम से हमें सप्लाई देखने को मिलता है। इस पत्ता में भी हम चेक करेंगे कौन सी सप्लाई कहाँ आ रही है, ठीक है। ये देखिए सप्लाई किसी में भी हमें देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। ये देखिए किसी में भी सप्लाई में देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि यहाँ तक से हमारी सप्लाई आ रही है, ठीक है। यहाँ देखिए यहाँ 24 वोल्ट 25 वोल्ट हमें सप्लाई आ रही है, ठीक है। ये देखिए यहाँ तक सप्लाई हमारी जा रही है, यहाँ भी मिल रहा है, यहाँ तक मिल रहा है, देखिए है ना, यहाँ तक सप्लाई हमारी आ रही है, ठीक है। लेकिन
इस डायोड पर भी पहुंच रही है, यहाँ भी पहुंच रही है, सभी पर सप्लाई जा रही है, फिर भी हमारी पावर ऑन क्यों नहीं हो रही है। ठीक है, तो देखिए यहाँ हम एक बार फिर से हम चेक करेंगे, जो कि हमारे इसमें से हमारे पीला कलर की जो वायर है, ये पीला कलर की, इसमें भी पॉजिटिव वायर आती है, और रेड कलर की जो वायर है इसमें भी पॉजिटिव आती है। लेकिन देखिए ये रेड कलर में पॉजिटिव वायर आ रही है, लेकिन पीला कलर में हमारी पॉजिटिव वायर नहीं आ रही है। यानी देखिए यही हमारी सर्किट जो है आईसी तक गई है। देखिए ये देखिए आईसी तक यहाँ आई है, इसका प्रिंट जो है यहाँ तक आई है। देखिए इसका प्रिंट जो है यहाँ तक आई है, लेकिन इसमें सप्लाई हमें नहीं मिल रहा है। तो यहाँ एक बार टच करके हम देखेंगे, तो ये देखिए तो देखिए दोस्तों, यहाँ जैसे ही हम टच किए हमारी ये एम्पलीफायर पर पावर आ चुकी है। देखिए ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल देखिए, हम पहले ही हमें शक था कि इसका जो कनेक्शन वायर है रेड कलर की, इस रेड कलर की वायर पर ही हमारी कनेक्शन नहीं आ रही है। तो एक बार चलिए दोनों को हम सॉल्व करके एक बार हम एम्पलीफायर पर पावर दे करके देखते हैं। ठीक है, तो चलिए अब जो है हम एम्पलीफायर पर देखिए पावर दे चुके हैं, और यहाँ हमारी एफएम मोड पर सप्लाई दी हुई है। चलिए स्पीकर हम जोड़ते हैं इसमें और देखते हैं। तो ये देखिए हमारी स्पीकर बजने लगी है। ठीक है, देखिए बिल्कुल एम्पलीफायर मशीन ठीक हो चुकी है। अगर वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को एक लाइक करके नोटिफिकेशन घंटी को ऑल पर सेट करिए। थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो।